दोस्तों, अगर आपके इन्फिनिक्स मोबाइल में जो है साउंड नहीं आ रहा है, स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही है, अगर कोई कॉल करता है तो रिंगटोन नहीं बज रही है, अगर आप कोई वीडियो चलाते हैं तो उसमें आवाज़ नहीं आती है, जो स्पीकर है सही से वर्क नहीं कर रहा है, आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे, आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आपको सबसे पहले तो अपने मोबाइल में जो है सेटिंग्स ओपन कर लेनी है। सेटिंग्स ओपन करने के बाद देखिए आपको इस तरीके से आ जाएंगे। यहाँ पर आपको देखिए नीचे आपको एक ऑप्शन देखने मिलेगा साउंड्स एंड वाइब्रेशन का। आपको देखिए इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने काफ़ी ऑप्शंस आपको देखने मिल जाएंगे, जिसमें कि यहाँ पर देखिए आपको देखने मिलेगा साइलेंट मोड, वाइब्रेशन मोड और रिंग मोड। फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए इन दो में से कोई भी सिलेक्ट होगा तो उसको बंद करेंगे। आपको यहाँ पर जो है रिंग मोड जो है सेलेक्ट करना होता है। जो मीडिया है इसको आप इस तरीके से फुल कर लेंगे, ठीक है, इस तरीके से। उसी के साथ साथ यहाँ पर देखिए अगर आपको नोटिफिकेशन की भी आवाज़ नहीं आती है तो आप सिंपली इसको भी इस तरीके से और जो है यहाँ पर फुल कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ क्या करना क्या है आपको। देखिए इसमें आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने मिलेगा, यहाँ पर आप देखेंगे जिसमें कि लिखा है डू नॉट डिस्टर्ब। आप सिंपली क्लिक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर यह ऑप्शन आपका जो है ऑन होगा, ठीक है, अगर इस तरीके से ऑन होगा तो आपको जो है इसको ऐसे बंद कर लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। उसी के साथ साथ आपको देखिए अब यहाँ से बैक आना है इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए आपके सामने एक आपको ऑप्शन देखने मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स आपको क्लिक करना है इस पर। तो इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने काफ़ी सारे यहाँ पर जो है ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है, इस तरीके से। देखिए आपको यहाँ पर जो है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर इस तरीके से आपके सामने काफ़ी ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पर आपको जो है इसको स्मार्ट पे क्लिक कर देना है, सिंपली यहाँ से बैक आएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको एक चीज़ और करनी है कि इस तरीके से आप जो है सर्च करेंगे, आपको यहाँ पर अपडेट सर्च करना है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में अपडेट आ रहा होगा तो आप इसको जो है अपडेट कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। अपडेट करने से क्या होता है कि अगर कोई ग्लिच होता है, ठीक है, कोई सॉफ्टवेयर बग या इशू होगा तो वह फिक्स हो जाता है।